हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्ट कंप्यूटर सॉल्यूशन। ये हमारे HP का प्रिंटर है, इसमें माउंट कर रहे हैं। तो घर घर की आवाज़ कर रहा है, इसमें ये आवाज़ आ रही है। ये HP का LaserJet M1319 FMMP प्रिंटर है। प्रिंटर रेडी आ रहा है, ये आवाज़ कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व आउट करने के लिए हम प्रिंटर को ओपन करेंगे। सबसे पहले हम इसके पीछे वाले दोनों स्क्रू को ओपन कर लेंगे। बैक साइड के स्क्रू को ओपन करने के बाद जो इसके जो साइड वाले कवर है, कवर को ओपन कर लेंगे। ये लॉक में फिक्स होते हैं, तो हम इन कवर को ओपन कर लेंगे। इसी तरह हम दूसरे साइड का कवर भी ओपन कर लेंगे। और इसके एक कनेक्शन फैक्स के स्कैनर के कनेक्शन को रिमूव कर देंगे। और यहाँ पर लगे स्क्रू को ओपन कर केबल कनेक्शन को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। बाहर की तरफ निकाल कर लिए इसकी स्कैनर फैक्स वाली यूनिट है, इसको बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद हम ये जो इसका कवर है, इस कवर को भी, ऊपर वाले कवर को भी हटा लेंगे और फ्रंट कवर को भी लॉक में से निकाल कर इसको भी हटा लेंगे। इसके बाद ये जो इसके ऊपर वाला कवर है, इस कवर को भी ओपन कर लेंगे। ये बैक ट्रे और ये उसके ऊपर वाली ट्रे को भी हटा लेंगे। ये कार्ट्रिज वाला जो लॉक है, इसको भी हटा लेंगे, कार्ट्रिज सेंस वाला। इसके बाद हम ये इसकी टोनर कार्ट्रिज को ओपन करेंगे। तो हम देखेंगे कि ये जो इसका पिकअप रोलर वाला ये जो गियर सिस्टम है, ये घूम जाता है उल्टा, इसी वजह से ये आवाज़ आ रही है। तो हमारा ये ट्रे सही से काम नहीं करती है। इस तरीके से तो इसके लिए हम इसकी जो ये बैक ट्रे को ओपन करेंगे, तो इस पर लगे ये सेंसर कार्ड को ओपन कर लेंगे। ये बैक ट्रे के हम एक एक करके सारे स्क्रू ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हम इस ट्रे को लॉक में से धीरे से बाहर निकाल लेंगे।
इसकी जो मैग्नेट है इसकी केबल को भी हटा देंगे। तो इस प्रॉब्लम को हम सोल्व आउट करने के लिए ये बैक ट्रे के जो पिकअप रोलर घुमाते हैं वो क्लच गियर और क्लच ड्राइव गियर, ये दोनों गियर खराब हो चुके हैं, लूजनेस हो चुकी है, घिस चुके हैं, इनमें प्ले आ चुका है। तो हम इन दोनों गियर को चेंज करेंगे। इसका क्लच गियर है, इस क्लच गियर को सेटअप करेंगे लॉक में लगाकर, लॉक में फिक्स कर देंगे। इसके बाद ये हमें क्लच ड्राइव गियर को भी सेटअप करेंगे, ये स्प्रिंग में लगा देंगे इसको और इसके ऊपर ये गियर को सेट कर देंगे। तो ये क्लच ड्राइव गियर का सेटअप कंप्लीट हो चुका है और ये अच्छे से काम कर रहा है। अभी हम इस बैक ट्रे को वापस से सेटअप करेंगे प्रिंटर में। इसको लॉक में अच्छे से सेट करेंगे। सेट करने के बाद हम एक एक करके इसके सारे स्क्रू को लगा देंगे और जो इसका ये जो सेंसर कार्ड लगा हुआ था इस कार्ड को भी इस बैक ट्रे पर फिक्स कर देंगे। इसकी मैग्नेट वाले वायर को भी इसको भी फिक्स कर देंगे कार्ड पर। इसके बाद हम प्रिंटर को ऑन कर पेपर लगाकर प्रिंटर को चेक करेंगे कि हमारी आवाज़ आ रही थी वो अब नहीं आ रही है, कि हमारा जो क्लियर आ रही है प्रिंट भी और वो साउंड भी बंद हो चुका है। हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को